चलिए देखते हैं आज मेरे किचन के अंदर क्या क्या बना है। गुजराती दाल, चावल, परवल की सब्जी और उसमें एक आलू भी डाला है जो मेरी फेवरेट है। और दाल और चावल के साथ तो बहुत ही बढ़िया लगती है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। परवल और आलू की सब्जी के अंदर बस हल्दी, नमक, मिर्ची और धनिया जीरा पाउडर डालना है और अच्छे से पकाना है। इतनी बढ़िया लगती है और ये समर स्पेशल सब्जी है। और ये गर्मा गर्म रोटियां एंड ऑफकोर्स थेपला जो हमें हर रोज बनाने होते हैं, फिर इसको बना के पैक करके सप्लाई करते हैं।